गाइस आज मैं व्लॉगिंग करने जा रही हूँ और अभी हम हैं यहाँ पे धर्मशाला में। यहाँ पे एक प्रॉपर्टी है जिसका नाम है ड्रीमवुड्स कैफ़े और इतना ज़्यादा शांति ना यहाँ पे कि उधर कोई मुर्गा बोल रहा था तो मैंने सुन लिया और अभी मैं आपको पूरा व्यू दिखाऊंगी अच्छे से। अभी हम धर्मशाला में हैं और गाइस कल मेरा बर्थडे है। सो गाइस फाइनली हमारे यहाँ पे ब्रेकफास्ट आ चुका है एंड वी आर हैविंग दिस चीज़ ब्रेड यार, बट ये इन्होंने सिंपल ही रखा। और ये ऑमलेट है जो कि बहुत ही टेम्पटिंग लग रहा है देखने में क्योंकि बहुत पतले लेयर की है। ऐसा मुझे बहुत अच्छा लगता है उनको खाने में। सो हम भागसुनाग जा रहे हैं और जो रास्ता है भागसुनाग का दिस वे टू वाटरफॉल, झरने की तरफ का रास्ता है। ये मार्केट है यहाँ का। पीछे देखना मैं गिर ना जाऊँ। गजब व्लॉगिंग कर रही हूँ, उल्टा चल के व्लॉगिंग कर रही हूँ। भागसुनाग वाटरफॉल, आवाज़ें भी आ रही होंगी गाइस। देखो दूर से, यहाँ से तो नाली की तरह दिख रहा होगा। यही है ना, इनका गाना तो शूट कर सकते हैं, कॉपीराइट थोड़ी आएगा। Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. लगता है ये जगह मेरे लिए बनाई थी, कभी शाल नहीं आएगी और बहुत ज़्यादा थक जाएगी तो यहाँ बैठ सके। नाम लिख दो यहाँ पे अपना, फिर इसी खुशी में मैं यहाँ पे अपना नाम लिख करके जाना चाहूँगी। तो अभी हम यहाँ जा रहे हैं शिवा कैफ़े। किसी ने मुझे रिकमेंड किया था और अगर वो किसी देख रहा है तो कमेंट कर देना। सो यार दिस इज़ शिवा कैफ़े, जहाँ मैं फाइनली पहुँच गए हैं। बहुत मतलब थोड़ा सा रास्ते में काफ़ी अच्छी बात सीढ़ियाँ थी इसलिए हम थक गए थोड़ा। और यहाँ पे छोटे से वाटरफॉल दिख रहा है जिसकी एंड आई मस्ट से कि यहाँ पे शाम की जो वाइब होगी ना वो बहुत अच्छी होगी। Go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display, on repeat. तो गाइस खाना तो यहाँ का बहुत अच्छा था, बट यार हम ना अंदर शूट नहीं कर पाए थी क्योंकि बहुत लाउड म्यूज़िक था, बहुत ही ज़्यादा लाउड म्यूज़िक था, तो इसलिए हम अंदर शूट नहीं कर पाए। बट अब हम यहाँ से जा रहे हैं। मैट भी थोड़ी देर वाटरफॉल के पास बैठे क्योंकि हम डायरेक्ट यहीं आ गए थे शिवा कैफ़े और उसके बाद देखते हैं कहाँ जा रहे हैं। Still go, I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. सो गाइज वी आर डन विद द ट्रैकिंग एंड द वाटरफॉल और अब हम यहाँ पे मैक्लोडगंज में यहाँ पे जा रहे हैं। एक भैया ने सजेस्ट करा है कि ये तिब्बत किचन है, ये बहुत फेमस है एंड बीइंग मतलब अगर आपको तिब्बतन फूड बहुत ज़्यादा पसंद है सो आप एक्सप्लोर तो बिल्कुल ही करोगे ना। सो देखते हैं कि यहाँ पे क्या क्या है खाने के लिए एंड कैसा है। सो आपको दिखाते हैं ना, आपको रिव्यू भी देंगे। सो यहाँ का मेन्यू कुछ मजनू की टीला जैसा है। अगर आप मेरे व्लॉग्स देखते होंगे तो आपको पता ही है कि हाउ मच आई लव मजनू का टीला। सो लाफिंग ऑर्डर करते हैं एंड आप क्या खाओगे? मैं देखता हूँ, मैं पिज़्ज़ा खाऊंगा।
so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.